हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू वीटेक पीसी। और जैसे हमने प्रॉमिस किया था, हम लेके आए एक नया पीसी बिल्ड। तो इसके डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। सो गाइस, जैसे कि अभिषेक ने कहा है कि हमने आपको प्रॉमिस किया था हर वीक पीसी बिल लाएंगे, तो इस तरह से भी हम ये और एक पीसी बिल आपके लिए लाए। ये इस पीसी बिल की ये खास बात है कि ये एडिटिंग के लिए पीसी बनने जा रहा है। हमारे कस्टमर का नाम है सागर कुलते, जो कि पुणे से बिलोंग करते हैं। वो एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर और एडिटर भी है। सो उनका एक स्टूडियो है दत्त दिगंबर स्टूडियो नाम से, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। गाइस, सबसे पहला स्पेक इसमें आ रहा है AMD Ryzen 5600X, जो कि आपको पता है हमारा ये प्राइम सेलिंग प्रोसेसर है। हर बार हम यही यूज कर रहे हैं। सो इसका यही रीजन है कि ये इंटेल कोर i7 के साथ और i9 के साथ बीट करता है। यकीन मानिए, इसका परफॉर्मेंस और बेंचमार्क बहुत अच्छे, बहुत सारे लोग इसको प्रिफेर करते हैं बिल्ड में। सो ये आपको पूरा एडिटिंग के लिए आपको पूरा बहुत अच्छे से सपोर्ट करेगा। सो उसके बाद हमारा सेकंड कंपोनेंट आ रहा है XPG Spectric D60G। ये हम इसमें 32 GB रैम यूज करने वाले, 16 GB की सिंगल स्टिक। इनका ये प्लान है कि बाद में उनको 64 GB तक पीसी अपडेट करना है। थर्ड कंपोनेंट आ रहा है MSI B550A Pro बोर्ड, जो आपको बहुत ही अच्छे हीट सिंक के साथ M.2 NVMe के 2 स्लॉट, इवन इसमें आप 128 GB तक रैम अपडेट कर सकते हैं। सो गाइस, ये अभिषेक का कंपोनेंट था, उन्होंने मुझे ट्रांसफर कर दिया है आज। वो बोल नहीं पाते मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा। सो फोर्थ कंपोनेंट हमारा एक स्पेशल एक सेलिंग है लियोन ली लैनकूल 215 मेश। मोस्टली हमने बहुत सारे बिल में ये कैबिनेट यूज किया है, तो मैं यही कहना चाहूँगा, इसका एयर फ्लो को सही में चैलेंज नहीं है। सो आप इसको जरूर प्रिफेर कीजिए। सो फिफ्थ कंपोनेंट हमारा आ रहा है G4 GTX 1660 सुपर, जो कि इनोथ्रेडिक तरफ से आ रहा है, जिसका 3 साल आपको वारंटी मिलता है। ये DDR6 वेरिएंट में आता है। ये 6 GB VRAM मेमोरी में आता है। सो उसके बाद हमारा लियोन ली गैड 240mm AIO, वो तो आपको पता ही है, बहुत सारे बिल में यूज किया है। सो नेक्स्ट स्पेक अभिषेक। उसके बाद हमारे पास आ रहा है एंटी स्पोर्ट्स का H1000 गेमिंग हेडफोन। मॉनिटर है हमारा MSI का MP241, जो कि एक प्रोफेशनल मॉनिटर है। 16 हर्ट्ज के साथ आता है, IPS पैनल के साथ आता है। सो गाइस, ये यूज करने का ये मतलब है कि सागर बाद में एक 4K मॉनिटर इस बिल्ड में अपडेट करने वाले। अभी उनके बजट के हिसाब से हमने उनको ये मॉनिटर दिया है। उसके बाद फाइनली एंटेक का 650 वाट ब्रॉन्ज सर्टिफाइड PSU। और ये कुछ भूल रहे हैं गाइस। सो इसमें 2 कंपोनेंट अभी बचे हैं, एंटी स्पोर्ट का KM540 कीबोर्ड माउस कॉम्बो, एंड सबसे मेन SSD जो हमारे है XPG की तरफ से आने वाली S40 512 GB M.2 NVMe। सो गाइज, इस टोटल बिल का कॉस्ट है 1.50 लाख रुपीज विद शिपिंग, विद GST एंड ऑल। सो गाइज, ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम इसका बिल स्टार्ट करते हैं और जल्दी मिलते हैं एंडिंग में।
गाइस सभी पीसी बिल्ड की तरह ये पीसी बिल्ड भी यहाँ पे डन हो गया है। सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशन कहना चाहूँगा सागर जी को, जिनका ये पीसी है, जिन्होंने एक मुझे स्पेसिफिक इसके रिगार्डिंग बजट अलाउ किया था। मैंने ट्राई किया मेरे ओर से कि जितना अच्छा कंपोनेंट इनको दे पाऊँगा उतना अच्छा मैंने कंपोनेंट इनको यहाँ पे प्रोवाइड किया है। सो अभी सागर जी इसके ऊपर बैठ के आराम से एडिटिंग भी कर पाएंगे, फोटोग्राफी भी कर पाएंगे, सिनेमाटोग्राफी भी कर पाएंगे। सो गाइस सागर जी का भी एक चैनल है दत्त दिगंबर स्टूडियो नाम से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको ज़रूर चेक इन करना, जिससे कि आपका कुछ फ़ायदा हो सके या फिर आप कोई नॉलेज के रिगार्डिंग आप उनसे बात कर सके। तो सेकंड थिंग गाइज, मैंने इसमें 6060 सुपर यूज़ किया है। आपको पता है इस ग्राफिक्स कार्ड का मार्केट में बहुत ही ज़्यादा शॉर्टेज है और इसका प्राइस तो पूछने की बात ही नहीं, प्राइस तो ग्राफिक्स कार्ड के तो आसमान छू रहे, ये तो आपको आइडिया होगा ही। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि मैंने इसमें साइबरपंक के बेंचमार्क इसमें मैंने खुद लिए है। मैंने इसमें खुद साइबरपंक लगभग 2 से 3 घंटा खेला है। सो यकीन मानिए साइबरपंक के रिजल्ट बहुत ही अच्छे थे। सो गाइज आप 100% 6060 सुपर के साथ आज के डेट में जा सकते हैं अगर आपके बजट में 30 सीरीज का कोई ग्राफिक्स कार्ड नहीं बैठ रहा है। इसके बाद अभिषेक। तो गाइज हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और वीडियो पे कमेंट जरूर करते रहिए कि आपको ये पीसी बिल्ड कैसे लग रहा है, आपको हमारा कंटेंट कैसा लग रहा है, क्या हम कुछ इम्प्रूव कर सकते हैं क्या, या फिर आपको कुछ क्वेरीज है तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। हम पूरी तरह कोशिश करेंगे उनको आंसर करना। और बस और आज के लिए इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट पीसी बिल्ड में। बाय बाय, टेक केयर। Convoy, gotta be. Must have been all those